मेरे प्यारे दोस्तों, सोते समय सांस लेते और छोड़ते समय आवाज़ के साथ वाइब्रेशन होना खर्राटा कहलाता है। यह स्थिति सोने के बाद कभी भी शुरू हो सकती है और कभी भी बंद हो सकती है। खर्राटे की आवाज़ जरूरी नहीं कि नाक से आती है, यह मुंह या नाक कहीं से भी आ सकती है। खर्राटे के कई कारण हो सकते हैं। कभी कभी यह गंभीर स्वास्थ्य समस्याओं की ओर इशारा भी करते हैं। तो चलिए जानते हैं आज खर्राटे क्यों आते हैं, खर्राटे कैसे बंद करें, इसके घरेलू उपाय भी यहाँ पर जानेंगे। गर्दन पर ज़्यादा मांस लटकने से सांस की नली दब जाती है और सांस लेने में दिक्कत होती है। शराब का अत्यधिक सेवन कई बार गले की मांसपेशियां फैल जाती हैं, जिससे खर्राटे की समस्या उत्पन्न हो जाती है। साइनस से भी खर्राटे की समस्या उत्पन्न होती है, इससे नाक छिद्र जाम हो जाता है। बच्चों को खर्राटे क्यों आते हैं, आइए जानते हैं। नाक की हड्डी टेढ़ी हो जाना खर्राटा आ सकता है। टांसिल बढ़ने के कारण भी खर्राटे हो सकते हैं और जुकाम के कारण भी। जीभ के मोटी होने से खर्राटे आते हैं। खर्राटे का इलाज है जैतून का तेल। खर्राटे की समस्या को दूर करने के लिए जैतून का तेल बहुत फायदेमंद होता है। इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण पाया जाता है, जो सूजन की समस्या को दूर करने में मदद करता है। रात को सोते समय नाक में 2 बूंद जैतून का तेल डालने से सांस लेने में परेशानी नहीं होती और खर्राटों से दूर रहने में मदद मिलती है। हल्दी नाक के कंजेशन और सूजन को दूर करने का काम करता है। नियमित रूप से रात को सोने से पहले 1 गिलास दूध में 1 चुटकी हल्दी का सेवन खर्राटे की समस्या को दूर कर सकता है। हल्दी में मौजूद एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटी वायरल गुण आपको और भी कई सारी समस्याओं से छुटकारा दिला सकता है।